तो ऐसे करें इसका समाधान। जाने खर्राटे ठीक करने के 5 तरीके। क्या आपने भी अपने खर्राटों से दूसरों की नींद खराब कर रखी है या किसी के खर्राटों से रोजाना आपकी नींद खराब हो रही है? तो नीचे दिए गए इन टिप्स को अपनाएं। लेकिन उससे पहले जाने कि खर्राटों की इतनी अजीबोगरीब आवाजें आती क्यों हैं। इसका कारण है आपके शरीर को ऑक्सीजन पहुंचाने वालों रास्तों का संकरा होना। इसमें आपके गले का पिछला हिस्सा संकरा हो जाता है। इस वजह से ऑक्सीजन संकरी जगह से होती हुई शरीर में पहुंचती है, जिससे आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं और इससे आवाजें निकलती हैं। यहाँ जाने खर्राटों को कैसे रोका जा सकता है। एक, वजन कम करके। कभी कभार गले में चर्बी के बढ़ने से भी खर्राटे आते हैं, क्योंकि इससे गले के जरिए शरीर में जाने वाली हवा गले की टिश्यू में कंपन पैदा करती है। दो, शराब ना पीकर। कई लोगों को शराब की वजह से भी खर्राटे आते हैं, इसीलिए सोने के 2 से 3 घंटों पहले शराब ना पिए। तीन, समय पर नींद लेकर बेवक्त सोने वाले लोगों में भी खर्राटे लेने की समस्या होती है, इसीलिए रोजाना सही वक्त और 7 से 8 घंटों की नींद लेनी चाहिए। चार, दमा और सर्दी ठीक करके। अस्थमा और सर्दी से परेशान लोगों को भी खर्राटे की परेशानी होती है, क्योंकि उनकी श्वास नली संकरी हो जाती है, जिससे गले से आवाजें आती हैं। पाँच, स्वस्थ लाइफ स्टाइल अपनाकर। खराब डेली लाइफ की वजह से भी खर्राटों की परेशानी होती है। बेवक्त खाना पीना, ठीक से आराम ना करना, सिगरेट आदि भी खर्राटों की वजह बनते हैं। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल विजय संवाद को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।